प्रदेश में भारी बारिश का सितम लगातार जारी है, तो वहीं आगामी 6 सितंबर की शाम तक भारी बरसात की चेतावनी दी गई है। अलर्ट को देखते हुए सभी जिलों के डीएम को भी सावधान रहने को कहा गया है। बाढ़ के हालातों पर राहत आयुक्त ने ये जानकारी दी है। निरंतर परसिस्टेंट रेनफॉल पूरे प्रदेश भर में होगा और इसका परिणाम आप देख भी रहे हैं। उसके बाद थोड़ा सा इस स्पेल में कमजोरी आएगी और उसके बाद मैं समझता हूँ थोड़ा रिलीफ मिलेगा। अभी जो स्टेटस है पूरे स्टेट का, उसके अनुसार गंगा, घाघरा, शारदा, राप्ती सिस्टम में काफ़ी तेज़ी से पानी बढ़ना शुरू हो गया है और विशेषकर गंगा सिस्टम में क्योंकि पहाड़ों में भी निरंतर बारिश हो रही है उत्तरांचल में, और उसकी वजह से मैनपुरी, बुलंदशहर, इटावा, एटा और जो नीचे के जो ज़िले हैं आने वाले एक आध दिन में इलाहाबाद, वाराणसी और बलिया तक का जो क्षेत्र है वो पूरा प्रभावित होगा। अभी जो हमारे पास रिपोर्ट है उसके अनुसार करीब करीब पूरे प्रदेश में 2.5 लाख से ऊपर लोग प्रभावित हुए हैं और जो ऐसे गांव जिनकी जो पूरी तरह मरून हो गए, जलमग्न हो गए हैं, उसकी संख्या करीब 108 है और ऐसे गांव जिनकी संख्या जो जल प्लावित है, कहीं खेतों में और थोड़ा बहुत छिछला पानी जो है गांव में घुसा है, उसकी संख्या करीब करीब 400 के आसपास हो गई है। आने वाले दिनों में 1-2 दिनों में इसकी संख्या बढ़ सकती है, परंतु जिला प्रशासन को हम लोग ने वार्निंग जो है पहले ही अवगत करा दिया है, वो मुस्तैद है और हमारी कोशिश ये है कि घर गिरने की स्थिति में या लोगों के विस्थापित होने की स्थिति में तत्काल पूरी प्रशासनिक व्यवस्था पहुँच के उनको रिलीफ कैंप में पहुँचाएँ और 24 घंटे के अंदर डेथ के केसेस में मुआवजा बांटना सुनिश्चित करें। मेडिकल विभाग की पूरी टीम, पशुओं के व्यवस्था के लिए चारा और उनके वेटरनरी डॉक्टर्स की टीम, ये सब वहाँ पे स्थापित किए जाए, इसके भी सख्त निर्देश दिए गए। बताते चले आपको, भारी बारिश की वजह से पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ है। केरल में आई भयंकर बाढ़ भारी बारिश का ही नतीजा थी। SPN 9 न्यूज रूम की रिपोर्ट। Start your career with us. अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।